ये बटअप मिक्सचर का पॉइंट है, ये दो ठंडा गरम, और ये यहाँ लगेगा। ये पिलर है इसका, आमुद पिलर यहाँ पे लगेगा। और ये जो पाइप है दो, इसके अंदर पहले घुसा देना है। ये देखिए इसके अंदर पहले घुसा देना है, इसके अंदर। फिर ऊपर का इसका मिक्सचर है वो टाइट कर देना है पाइप में। ये इसका फ्लेंच है, इसमें डाल के पूरा एक साथ। फिर देखिए यहाँ पे पाइप इसके अंदर टाइट कर देना है एक ही साथ में ही पूरा। ठीक है, ये पूरा देखिए दोनों ठंडा गर्म का लाइन दोनों टाइट हो गया। ये फिर ये लिंकी से खोल देना है थोड़ा, ताकि ये अंदर पुश हो जाए अंदर। ये देखिए हम लोग खोल रहे हैं लिंकी से, ऐसे ये लिंकी से खोलना है पहले। देखिए इसके अंदर ये पुश हो गया। ये देखिए पूरा ओके हो गया है। अब ये टाइट करके अब ये जिधर घुमाना है घुमा सकते हैं, इधर उधर 4 बजे घुमा सकते हैं। ये भी नीचे टाइट हो गया। अब ये दोनों अब ये नीचे का पाइप है दो, ये अब यहाँ पे टाइट कर देना इसमें। रख दी।